हेलो फ्रेंड्स, आज होम्योपैथिक में आप सबका स्वागत है। हमारी सोमवार व गुरुवार को बायोकेमिक चिकित्सा पर नई सीरीज चल रही है। अगर आप अपने किसी भी रोग निवारण हेतु कोई भी चिकित्सा पद्धति का प्रयोग कर रहे हैं, जैसे होम्योपैथिक, एलोपैथिक, आयुर्वेदिक आदि, तो आप इनके साथ बायोकेमिक दवाइयों का सेवन कर सकते हैं। इससे आपको रिजल्ट जल्दी मिलने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि बायोकेमिक अपने आप में मिनरल है जो हमारे शरीर में होने वाली मिनरल्स की कमी को पूरा करता है तथा निरोगी काया प्रदान करता है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे काली खांसी के बारे में। काली खांसी एक श्वास संबंधी बीमारी है। माना जाता है कि काली खांसी बच्चों की बीमारी है, लेकिन ऐसा नहीं है, यह बड़ों को भी हो जाती है। यह एक खतरनाक बीमारी है क्योंकि यह संक्रमण होती है, एक इंसान से दूसरे तक पहुंच जाते हैं। कई बार खांसते खांसते दम फूलने लगता है, आंखें लाल हो जाती हैं। यह बीमारी आमतौर पर ठंडी की तरह ही लक्षणों से शुरू होती है। बिना देरी करे जानते हैं काली खांसी के लिए कुछ बायोकेमिक दवाइयाँ। सबसे पहली दवाई है कालीम्यूट 3x या 6x में। श्वास मार्ग में नकली झिल्ली उत्पन्न हो जाने के बाद अथवा उसके निकलते समय इसका प्रयोग किया जाता है। दूसरी दवाई है फेरमफॉस 3x या 6x में। ज्वर, बुखार, श्वास छोड़ने में कष्ट और छाती पे दबाव के अनुभव में यह दवाई बेहद हितकारी है। कैलकेरियाफॉस 3x या 6x में। बच्चे को बिस्तर पर बैठाते समय या फिर गोद में लेते समय सांसें बंद हो जाना, या फिर स्तनपान कराते समय या रोने के बाद बच्चे का श्वास रोकने लगना, माथे का पीछे की ओर झूल पड़ना, चेहरा लाल होना, हाथ पांव फटना तथा पूरे शरीर का स्थिर हो जाना, इन लक्षणों में कैलकेरियाफॉस 3x या 6x का प्रयोग करें। कालीफॉस 6x या 12x। भूरा चेहरा और बेहोशी जैसी स्थिति में कालीफॉस 6x या 12x का सेवन करें। कैलकेरिया सर्फ 12x, 30x या 200x। पतले बलगम वाली खांसी, बलगम के साथ रक्त निकलने में कैलकेरिया सर्फ 12x, 30x या 200x का प्रयोग कर सकते हैं। इन बायोकेमिक दवाइयों के साथ साथ आप होम्योपैथी की दवाइयों का भी सेवन कर सकते हैं। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको खांसी पे वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।